तो दोस्तों आखिरी क्षण पैंगोंग लेक पे जाते हुए वीडियो बनाया जा रहा है। पैंगोंग से लेह का रास्ता करीब 235 किलोमीटर का है, जिसमें 150 किलोमीटर में हमारा पहला स्टॉप होगा जो कि है चांगला पास, जिसकी हाइट लगभग 17,300 फीट के आसपास। एवलेंच एरिया, यहाँ पे एवलेंच आते रहते होंगे। एवलेंच एरिया स्टार्ट्स फ्रॉम हियर। आप देख सकते हैं सामने सिचुएशन कैसी है, पूरा बर्फ ही बर्फ है। अमेजिंग।
सकते हो मैं अभी चांगला पास पे हूँ और यहाँ पे ज़बरदस्त स्नोफॉल हो रहा है, स्ट्रॉन्ग आया हुआ है, बारिश की तरह जो है बहुत तेज़ हवा के साथ बर्फबारी हो रही है और कुछ भी नज़र नहीं आ रहा, चारों तरफ बिल्कुल एकदम सफ़ेद टाइप हो गया है। हम लोग यहाँ पे 10 मिनट के लिए रुके थे, हमने मंदिर में दर्शन किए और अब हम निकलेंगे, बाकी देखते हैं कि आगे क्या हाल होता है। बट इट्स रियली कोल्ड। आप मेरे चेहरे की भी हालत देख सकते हैं क्योंकि अगर मैं इस साइड में फेस करता हूँ तो यू कैन सी दैट कि क्या हाल होता है। ओह हो मैं आपको लेट मी टेक ए वॉक टू दिस साइड। सो आई एम गोइंग टू टेक अ वॉक ऑन दिस स्नो एंड it's amazing guys, it's beautiful, awesome. So गैजेट ठंडे हो गए हैं, हाथ भी ठंडे हो गए हैं। I don't know how this will work. तो दोस्तों ये सिचुएशन है, चारों तरफ चांगला पास में समय बिताने के बाद में और बर्फ के स्टॉर्म को एंजॉय करने के बाद में हम लोग चल दिए अपने सफ़र पे आगे। दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं रास्ता बहुत ही कठिन हो गया है क्योंकि विजिबिलिटी ऑलमोस्ट ज़ीरो है, बहुत तेज आंधी के साथ में स्नोफॉल हो रहा है, बारिश भी हो रही है। जैसे जैसे हम लेह की तरफ जा रहे हैं तो स्नोफॉल बारिश में कन्वर्ट हो रहा है लेकिन विजिबिलिटी बिल्कुल ज़ीरो है, चलाना बहुत डिफिकल्ट हो रहा है क्योंकि कर्व्स और टर्न्स का पता नहीं चल पा रहा है। थोड़ा सा ऊपर नीचे हो रहा है गाइस। इट वाज अ टफ वे टू ड्राइव योर कार एंड स्पेशली ड्यूरिंग फॉग, स्नो, storm. So we stuck in a traffic jam over here and probably due to this low visibility condition and and that is the reason we are here now. But overall the experience was amazing and this car has performed like anything. I was surprised
I was very much surprised that this car is capable of doing what she has done today. Chalo, let's go. We are about to reach to Leh, around 50 or 60 kilometer away, and post that I believe things should be fine.